बैठो जनाब। मेरा नाम मदन चौहान है। मैं सोलन का रहने वाला हूं और आज के मौसम के हिसाब से काफ़ी दिनों से काफ़ी खुश्क और ठंडक चल रही थी, जिसके कारण आज बारिश होने से काफ़ी राहत मिली है। और चायल शिमला की पहाड़ियों में बर्फ़ का काफ़ी अच्छा नज़ारा देखने को मिल रहा है, जिसमें कि पर्यटकों के लिए भी काफ़ी आने की संभावना है। और इस किस्म से वर्षा के आने से लोगों और किसानों के लिए भी राहत मिला है कि फसलों की और पशुओं के लिए भी मतलब बहुत ज़रूरी है बारिश का होना है। और मौसम के अनुकूल बीमारी ऐसी थी कि जिससे ठंड के कारण से लोगों को बीमारी से भी राहत मिली है।